नमस्कार दोस्तों, vinitexoticbirdsatnagpur में आपका स्वागत है। जैसे कि आज का अपना सब्जेक्ट है कड़कनाथ मुर्गिया। तो कड़कनाथ मुर्गिया तो कोई पालना नहीं है हमें, या आपको भी बोल नहीं रहे पालने के लिए। लेकिन क्या होता है कि हमारे जो एक्जोटिक बर्ड का सीड मिक्स बोलो या सॉफ्ट फूड का जो वेस्ट निकलता है, तो वो वेस्ट फेंकने में जाता था। तो ये वेस्ट यूज़ हो जाए इसलिए हमने मतलब इसको कंज्यूम करने वाली चीज़ ढूंढने की कोशिश किया। तो इसमें जो हमें मिला ये कड़कनाथ मुर्गिया मिली, क्योंकि कड़कनाथ मुर्गिया ये रियर बर्ड में ही आता है। अपनी इंडिया के अंदर तो दूर की बात, लेकिन पूरे वर्ल्ड में ये रियर ही पाई जाती है। और ये कहाँ से पाई जाती है और इससे जो बेनिफिट मिलते हैं, मतलब जो अंडे वगैरह मिलते हैं, क्योंकि हमें अभी अंडे मिलना चालू हो गए। तो चलो इसके पहले जो वीडियो बनाया था हमने कि एक्जोटिक बर्ड के वेस्ट फूड से मुर्गियाँ पल सकती, तो वो वीडियो डाल के हम ढाई तीन महीने के बर्ड होने के बाद डाला था। और वीडियो डाल के 2 महीने हो गए, मतलब 4.5-5 महीने के हमारी मुर्गियाँ हो गई। तो इससे आउटपुट हमें मिलना चालू हो गया। तो इसका खर्चा कितना आता है और इसके अंदर खासियत क्या होती है, क्या इसके रियर बर्ड क्यों है और इसका कलर काला क्यों है, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेने की कोशिश करेंगे, ताकि एक जस्ट नॉलेज के लिए आपके भी नॉलेज में हो कि कड़कनाथ मुर्गियाँ क्या होती है। तो इसकी जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आपको भी कड़कनाथ के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हो। भले ही नहीं पालना है आपको, फिर भी जानकारी रखने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो चलो आज के वीडियो को चालू करते हैं। तो सबसे पहले तो बात करेंगे इसको रियर बर्ड क्यों बोला जाता है, रियर मुर्गी क्यों बोला जाता है। जैसे अपने एक्जोटिक बर्ड अपन शौक से पालते हैं, वैसे विदेशों में भी ये मुर्गियों को बड़े शौक से पाला जाता है, क्योंकि ये बर्ड खाली एमपी के झाबुआ ज़िले में ही पाया जाता है और वहाँ से ही ब्रीड होती थी। तो क्योंकि इसकी जो जाति है वो लुप्त हो रही थी, तो एमपी गवर्नमेंट ने, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने इसके ऊपर एक्शन लेके अभी इतना फैला है कि ये बहुत मात्रा में हो गई और इसकी फार्मिंग चालू हो गई। लेकिन इसके फ़ायदे भी बहुत सारे हैं, तो फ़ायदे के बारे में तो बात करेंगे। लेकिन इसका कलर क्यों काला होता है और कलर काला होने की वजह से देखने के लिए बड़ा खूबसूरत लगता है। बड़ी मुर्गी अभी आप भी देख रहे हैं कि देखिए कितनी चमक है और इसमें लाइट हल्का ब्लू कलर भी शेड भी आ गया। तो इसके अंदर मेलेनियम नाम का एक घटक होता है, जो विटामिन का ही घटक है। तो मेलेनियम और आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में होने की वजह से इनके पूरा कलर, इवन यहाँ तक कि इसकी चमड़ी और पैर, मतलब हड्डी वगैरह या इंटरनल पार्ट पूरा काला ही होता है। और बताते हैं कि इसका जो लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं, मटन बोलो या जो भी है, तो वो भी ब्राउनिश कलर होता है। हमने तो कभी इसको मतलब खाता नहीं है, लेकिन जो अंडे मिले हैं तो हमें भी एक धारणा थी कि कड़कनाथ का अंडा जो है वो काला कलर का होता होगा या अंदर भी काला रहता होगा। लेकिन जब हमें अंडे मिले और अंडे हमने चेक किए, टेस्ट किए, तो हमें पता चला। लेकिन अंडे का टेस्ट तो बड़ा ज़बरदस्त होता है। और इसकी कीमत के बारे में बात करेंगे तो अपना जो अंडा ये 5-6 रुपये का मिलता था, ये कई गुना उससे महंगा हो जाता है। ये 40-50 रुपये का अंडा मार्केट में बिकता है। जो लोग अंडे खाने के शौकीन हैं उनको तो इसकी जानकारी होना ही चाहिए, क्योंकि हमें भी अंडे खाने की शौक है। इसलिए हमने मतलब रियर बर्ड में से ये कड़कनाथ मुर्गी रहा है और इसमें बहुत सारे विटामिन वगैरह पाए जाए, उसके बारे में तो जानकारी देंगे ही देंगे। लेकिन हमने 2 महीना पहले जो वीडियो डाला था उसको आपका काफ़ी प्रतिशत मिला और व्यू भी काफ़ी अच्छे मिले हैं। तो चलो थोड़ा सा वो क्लिप देख लेते हैं कि एक्जोटिक बर्ड के वेस्ट फूड से मुर्गियाँ कैसी पली है, क्योंकि हमें जो खर्चा है वो आज भी कुछ भी नहीं है, ना के बराबर ही है। तो थोड़ा वो क्लिप देख लेते हैं, उसके बाद ही वीडियो आगे बढ़ाते हैं। आपका स्वागत है। आप सोच रहे होंगे कि एक्जोटिक बर्ड में ये मुर्गियों का क्या काम है, लेकिन ये मुर्गियों का बहुत बड़ा रोल है। जैसे कि अपन बर्ड को सॉफ्ट फूड देते हैं और सीड मिक्स भी देते हैं, तो अपने बर्ड जो है एक्जोटिक बर्ड वो पूरी तरह नहीं खाते, तो वेस्ट हो जाता है इस तरह से। जैसे कुछ काकाटेल के केस से, कुछ बजरी के केस से, कुछ ग्रीन चिक कुनियोर के केस से हैं। तो ऐसा बहुत सारा वेस्ट दिन भर में निकल जाता है, क्योंकि सॉफ्ट फूड देते हैं वो 3 से 4 घंटे रखते हैं, उसके बाद अपन निकाल लेते हैं, तो फेंकने में ही जाता है। तो डेली इतना अगर फूड वेस्ट होगा तो अच्छा नहीं लग रहा था। इसलिए आपने मतलब पुराने वीडियो की क्लिप देख लिया है, इससे आपको पता चल ही गया है कि बर्ड के फूड का खर्चा जो है बिल्कुल नहीं के बराबर है। लेकिन फिर भी हम
बर्ड के केज में, मतलब मुर्गियों के केज में एक फूड फीडर भर के रखते हैं। तो उसमें महीने का हमें, हमारे पास 8 मुर्गियाँ है, तो महीने का हमें हार्डली 150-200 रुपये खर्चा आ जाता है। क्योंकि उसमें मक्का 3 किलो डालते हैं, 1 किलो सोयाबीन बीज डालते हैं और 1 आधा किलो गेहूँ वगैरह, तो उसको पीस के उसमें फीडर में भर के रख देते हैं। जब कोई वेस्ट, बर्ड का वेस्ट नहीं होगा या आपके घर की साग सब्जी नहीं होगी, तो उस कंडीशन में वो फीडर के अंदर का मक्के का पीठ खा लेते हैं। और बाकी तो आप देख ही रहे कि हमारे बर्ड जो है, मतलब वीडियो डाला था तो 2-2.5 महीने के थे, और आज 2-2.5 महीने बाद वीडियो डाल रहे हैं, मतलब 4-4.5 महीने के बाद जो मुर्गी है उसकी कंडीशन देख रहे हैं, शाइनिंग भी देख रहे हैं आप। तो मतलब इनका कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं। और आज हमें अंडा मिलना चालू हो गया, तो अंडे के मतलब इसलिए आपको वीडियो बना के बता रहे कि अगर आपके घर में भी कोई जगह है, मतलब जहाँ एक्जॉटिक बर्ड रखे, तो वहाँ आप इनको रख सकते हो और इनसे मतलब अंडे आप पा सकते हैं। तो अंडे के अंदर बहुत सारे विटामिन होते हैं, मतलब नॉर्मल अंडे के तुलना में देखा जाए तो कई गुना होते हैं। हमारा तो कोई ये सब्जेक्ट नहीं कि आप पालो, तो इसलिए आप अंडे के बारे में जानकारी यूट्यूब पे ले सकते हैं या गूगल पे भी देख सकते। तो अंडे में ये गावरानी अंडे से मतलब 10 गुना, मतलब एक अंडा, ये कड़कनाथ का एक अंडा अपने जो नॉर्मल अंडे होते हैं उसके 10 अंडे की बराबरी करता है। इसे देखने में आया है, मतलब हमने भी जो स्टडी किया उससे हमें पता चला है। क्योंकि हमें भी अट्रैक्शन था कि ये मुर्गी का अंडा काला होता है, तो लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको अंडे की इमेज भी दिख रही है, तो आपको समझ में आ गया कि अंडा कोई काला नहीं होता, नॉर्मल ब्राउन कलर का ही होता है। ये मुर्गे के अंदर बोलो या अंडे के अंदर बोलो, काफ़ी मात्रा में प्रोटीन्स और वसा पाया जाता है। तो उसकी वजह से, और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बिल्कुल ही नहीं के बराबर होती है। तो उसकी वजह से ये अंडा काफ़ी चल रहा है और काफ़ी फेमस है, और लोग खाने के लिए बड़े शौक से यूज़ करते हैं, काफ़ी महंगा होने के बावजूद भी। क्योंकि इसमें विटामिन के जो घटक होते हैं, वो बी के जो घटक है पूरे पाए जाते हैं, और विटामिन ए और विटामिन डी ये भी प्रचुर मात्रा में, काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। इसलिए लोग बड़े चाव से खाते हैं, शौक से खाते हैं। तो हमने जो रखा, लेकिन हमारे शौक के खातिर रखा, लेकिन इसका जो हमें आउटपुट मिलना चालू हो गया, तो क्यों ना भाई, हमने जो पहला वीडियो डाला था तो दूसरा भी डाल दिया जाए, इसलिए दूसरा वीडियो बनाया। और आज का इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगाऊंगा या नॉलेजफुल लगाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्योंकि हम तो एक्जॉटिक बर्ड पालते हैं, तो एक्जॉटिक बर्ड से बहुत सारे वीडियो बना रखे और बनाते रहेंगे, तो आपको उसकी जानकारी मिलती रहनी चाहिए। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन का बटन दबा दीजिए, ताकि बर्ड से रिलेटेड ऐसे ही नए नए वीडियो आप तक पहुंचती रहेंगे। धन्यवाद।